एक दिन पार्क में एक तोते ने नया मोमोज का ठेला लगाया। वो जोर जोर से पुकार रहा था, आ जाइए, गरम गरम मोमोज खाइए। थोड़ी देर बाद दो बंदर वहां आ गए, एक बड़ा, एक छोटा। छोटे बंदर ने कहा, भाई, 2 प्लेट मोमोज दे दो। तोता मुस्कुरा कर बोला, ये लीजिए साहब, ताजा मोमोज तैयार हैं। छोटा बंदर पैसे दिए बगैर मोमोज लेकर जाने लगा। तोता बोला, अरे, पैसे तो दो। बड़ा बंदर गुस्से में बोला, क्या कहा, पैसे मांगे? बस फिर क्या था, बंदर ने ठेले को लात मारी, सारा ठेला टूट गया, मोमोज जमीन पर गिर गए। बेचारा तोता बैठकर रोने लगा और कहने लगा, कोई मुझे लाइक क्यों नहीं करता।